अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सर कहाँ से आए आप? आज़ाद कश्मीर से, ज़िला तो कोटली मसला से। क्या था आपका? ये घुटनों का मसला था सर। कितने अरसे से? तकरीबन एक महीने से ऊपर हो गया था। तो ये शुरू कैसे हुआ था आपको? कोई ये गिरे हैं, चोट लगी है, क्या ऐसा हुआ? मोटरसाइकिल से गिरा था, अच्छा। तो चोट लग गई थी, बहुत इलाज कराया, अच्छा। लेकिन किसी भी जगह से हमारे को फ़ायदा नहीं हुआ। तो हमारे पास आके कोई फ़ायदा हुआ आपको? बहुत फ़ायदा हुआ सर। अच्छा, तो अब आप कितना बेहतर है आपका घुटना? तकरीबन 100 से 100% हम बेहतर हो गया। 100 में से 100 बेहतर लग रहा है। जी। चलिए, अल्लाह आपको सेहत दे। लोगों के लिए आप कोई मशवरा देना चाहें जिनको मोरों के, पट्ठों के, जोड़ों के, घुटनों के मसले हैं? लोगों से मशवरा यही है कि इधर आओ, इस क्लिनिक में आओ, अपना इलाज हटाना इधर से ही करो, इधर से हर अस्पताल से इधर से ये जो इलाज है ये एक बेहतर है। बस अल्लाह आपको सेहत दे। हमारा कैसे पता चला था आपको? हमारे हमारे इलाके का एक आदमी था, उसको मोरू का होता था दर्द, वो हमारे साथ भी ही होता था। अच्छा अच्छा। हमारी कंपनी में था, हमारे साथ था, अच्छा। लेकिन वो जरा ना उधर से आया। उसने तकरीबन एक साल हो गया, यानी उसने इलाज इधर से कराया। तो अच्छा। उसने मेरे को बताया, आपका नंबर दिया था, फिर अच्छा। हम आपसे रब्ता किया, तो इधर आया, 2 दिन में हम भी सही हो गया। तो अभी वो ठीक हैं जिन्होंने साल पहले हमसे इलाज जी जी, कराया? वो सही हो गया। वो सही हुआ, तो उसी ने नंबर दिया कि उन्हीं के पास जाओ, हम फिर अच्छा। आया। चलिए जी, अल्लाह आपको सेहत दे, दुआओं आमीन में याद रखें। बहुत आमीन। मेहरबानी, शुक्रिया। अल्लाह थैंक हाफिज़। यू। ओके।